वैसे पकौड़ी खाने की क्रेविंग तो अक्सर होती है, लेकिन बारिश के मौसम में कुछ ज्यादा ही होती है ना। आज शेयर करने वाली हूँ बंगाल की एक फेमस स्नैक रेसिपी, जिसे बंगाली में बेगुनी कहा जाता है। बंगालीज के लिए कोई नई रेसिपी तो है नहीं, बस मैं कैसे घर में बनाती हूँ वही तरीका शेयर कर रही हूँ। ट्राई करके देखिएगा, आपको जरूर पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। बेगुनी बनाने के लिए हमें चाहिए बैंगन, और मैंने थोड़े से बड़े साइज के बैंगन लिए हैं। पीसेस देख के आपको पता चल ही रहा होगा, और ऐसे स्लाइस में कट कर लिया है। और थिकनेस आप देख सकते हैं, ऐसे ही कट कीजिएगा बैंगन को। 1 टीस्पून नमक ऐड करके बैंगन को अच्छे से कोट कर लेंगे। बेगुनी बंगाल की एक बहुत ही फेमस स्नैक आइटम है, और इसे बनाना भी उतना ही आसान है। 10-15 मिनट के लिए इसे छोड़ देते हैं, और तब तक हम बैटर तैयार कर लेंगे। एक बोल में लेंगे 1 कप बेसन, और इसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून नमक और 2 टेबलस्पून चावल का आटा। साथ ही ऐड कर देंगे 1/4 टीस्पून बेकिंग सोडा, या फिर मीठा सोडा भी कहते हैं इसे बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि चाहे कोई कुछ भी बोले, लेकिन असली क्रिस्पीनेस ना इसी से ही आती है। मैंने खुद बनाकर देखा है डिफरेंस, इसलिए कह रही हूँ। सारे चीजों को अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे, और एक सेमी थिक बैटर तैयार कर लेंगे। और ध्यान रखिएगा, इसमें कोई लम्प्स नहीं होना चाहिए, तो थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड कीजिएगा। वीडियो पसंद आ रही है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए, जो आप हमेशा ही भूल जाते हैं। और अगर पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके आप भी मेरे फैमिली में शामिल हो जाइए। कढ़ाई में तेल गरम कर लेंगे, और मैरिनेट की हुई बैंगन के पीसेस को बैटर में डिप करके डाल देंगे गरम तेल में। मीडियम टू हाई हीट में गोल्डन कलर आने तक इसे हमें फ्राई कर लेना है। बस बीच बीच में पलटते रहना, ताकि दोनों साइड से इवनली फ्राई हो जाए। ऐसे ही कई सारी आसान स्नैक्स की रेसिपीज मैंने ऑलरेडी शेयर किया है। आपने कौन सा ट्राई किया है, या फिर आपको कौन सा सबसे अच्छा लगा है, प्लीज कमेंट करना। बारिश के मौसम में शाम की चाय के साथ ऐसा स्नैक मिल जाए तो टी टाइम भी मजेदार बन जाती है। और देखा ना आपने, बनाना भी कितना आसान है, बस 2-3 चीजें ही लगती है इसे बनाने में। अभी मुंह में जो पानी आ रहा है ना, उसे कंट्रोल कीजिए, और बेसन में पानी डालकर बैटर बनाकर क्रिस्पी क्रिस्पी बेगुनी फ्राई करके टी टाइम को एंजॉय कीजिए। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। स्टे हेल्दी एंड हैप्पी कुकिंग।